नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त प्रदीप कुमार बांगड़े। आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है, जिस कार्यक्रम का नाम है आपके अनुरोध पर। दोस्तों, आपके अनुरोध पर आज मैं आपको बताऊंगा कि कफ को कैसे छाती से बाहर निकालें। घरेलू उपाय कौन कौन से बेस्ट आपको उपाय बताऊंगा। दोस्तों, इसका इस्तेमाल करें, निश्चित रूप से आपको लाभ मिलेगा। दोस्तों, आप जो है अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो आपसे अनुरोध है कि आप इसे लाइक करें। वीडियो के नीचे एक रेड कलर का बटन है, उसे दबाकर आप सब्सक्राइब करें। बाजू में एक बेल है, उसे भी दबाएं ताकि मैं जो भी वीडियो डालूं वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल को पहले ही सब्सक्राइब कर चुके हैं तो मैं आपका दिल से शुक्रिया अदा करता हूं, धन्यवाद करता हूं कि आप मेरे चैनल को ध्यान से सुन रहे हैं, देख रहे हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम कर सकते हैं। अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ भी सकते हैं। क्या आपको गले और छाती में कुछ जमा हुआ सा महसूस होता है? सांस लेने में तकलीफ और लगातार आ रही है? ये सारे लक्षण बताते हैं कि आपके छाती में बलगम जमा है। जहाँ दोस्तों, अगर ऐसा लगे तो समझ लीजिए कि आपकी छाती में जो है कफ जमा हो गया है। ये सारे लक्षण बलगम जमा होने के हैं। साथ ही नाक बहना और बुखार आना भी इस समस्या के प्रमुख लक्षण है। बलगम हालांकि खतरनाक नहीं होता, लेकिन ये लंबे वक्त तक जमा रहे तो इससे आपको श्वास से संबंधित बीमारी हो सकती है। बलगम जमने के बहुत से कारण हो सकते हैं, जैसे कि सर्दी, जुकाम, फ्लू, वायरल इन्फेक्शन, साइनस इत्यादि। इस समस्या से निपटने के लिए बहुत सारे घरेलू उपाय मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, इसका इस्तेमाल करना। सबसे पहला उपाय मैं आपको बता देता हूं कि क्या करना है। अदरक लें। जी हाँ दोस्तों, अदरक चाहिए इसके लिए हमें, और चाहिए हमें शहद। तो अदरक और शहद चाहिए। अदरक में ऐसे बहुत से तत्व होते हैं जो बहुत सारी बीमारियों का सामना करता है। अदरक तो बहुत बढ़िया चीज़ है। इसके सेवन से खांसी, सर्दी में बहुत फ़ायदा होता है। श्वसन प्रक्रिया ठीक होती है। 100 ग्राम अदरक को कूट लें और 2-3 चम्मच शहद मिला लें। इस पेस्ट को 2-2 चम्मच दिन में 2 बार लें तो समस्या दूर होगी। करना क्या है आपको, देखिए, अदरक 100 ग्राम लें और इसको कूट लें और इसमें जो है आपको 2 से 3 चम्मच शहद मिलाना है। मिला लें, इसका पेस्ट बना के 2-2 चम्मच लेना है दिन में 2 बार। इससे आपका जो कफ निकल जाएगा। सफ़ेद मिर्ची। जी हाँ दोस्तों, सफ़ेद मिर्ची का मतलब है काली मिर्च जो बिना छिलके की हो, वो लाएं। आधी चम्मच सफ़ेद काली मिर्च को पीस लें। अब उसमें जो है आप काली मिर्च में जो है 1 चम्मच शहद मिला लें। इस मिक्सचर को 15 सेकंड तक माइक्रोवेव करें, फिर पी लें। इसे पीते ही आपको फौरन आराम मिलेगा, बलगम से पूरी तरह से छुटकारा मिल जाएगा। इस मिक्सचर को आपको 1 हफ्ता तक दिन में 3 बार जरूर लें। तो दिन में 3 बार लेना है दोस्तों। आधा चम्मच जो है काली मिर्च और ये शहद लें और इसको जो है मिला के लें। आपको काली मिर्च को एकदम पीसना है, पाउडर बनाना, और इसे शहद मिलाकर लेना। दिन में 3 बार लें। पहले थोड़ा 10 से 15 मिनट तक इसे माइक्रोवेव में थोड़ा पका लें तो ज़्यादा फ़ायदा होगा। नहीं पका सकते हैं तो इसे आप जो है आधा घंटे तक के आप ऐसे ही छोड़ दें पीस कर, और इसे मिलाते रहें लगातार, और उसके बाद आप इसको ग्रहण कर ले लें। तो इसको 3 बार लेना है, इससे आपके कफ जो है गायब हो जाएगा। अंगूर का जूस। अंगूर की प्राकृतिक एक्सपेक्ट्रो होती है, इसलिए ये आपके फेफड़ों के लिए और बलगम को दूर करने में बहुत फ़ायदा पहुंचाती है। 2 चम्मच अंगूर की जूस में 2 चम्मच शहद मिला लें। अंगूर का जूस निकालें 2 चम्मच और उसमें 2 चम्मच शहद मिला लें। इस मिक्सचर को आप 1 हफ्ते तक 3 बार लें। इससे जो है आपको जो है राहत मिलेगी। लेमन टी। जहाँ दोस्तों, लेमन टी आप सभी जानते कैसे बनाते हैं। नींबू में मौजूद सिट्रिक एसिड और शहद में जो है एंटीसेप्टिक तत्व बलगम कम करने और गले के दर्द को दूर करने में मदद करते हैं। ब्लैक टी बनाइए और उसमें 1 चम्मच जो है ताज़े नींबू का रस और 1 चम्मच शहद मिला लीजिए। आपको करना क्या, ब्लैक टी बनाना है, 1 चम्मच शहद डालना, 1 चम्मच
जो है नींबू का रस डालना है और इसे लीजिए। इससे जो है आपको जो है कफ जो है वो जल्दी निकल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों गुड़ बहुत फ़ायदेमंद है। रात को सोने के समय ऐसे भी गुड़ खा ले तो आपका कफ निकल जाएगा। बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों में जो है जहाँ धूल ज़्यादा निकलता है वहाँ पे फैक्ट्री वाले जो है सप्ताह में एक बार 1 से 2 किलो गुड़ फ्री में देते हैं, ताकि छाती में जो भी जमा हुआ जो कफ वफ जो धूल वूल ये सब साफ़ हो जाए। तो ये तो एक नंबर की दवा है दोस्तों, इसको ज़रूर खाएं। अगर तकलीफ है तो भी खाएं, नहीं है तो भी खाएं। गुड़ तो ऐसी चीज़ है दोस्तों, कई सारी बीमारियां ठीक कर देता है। मीठा का मीठा है, खाना खाने के बाद अक्सर लोग मीठा खाते हैं, तो गुड़ खाइए, बहुत मज़ा आएगा खाने में और कई सारी बीमारियां समाप्त हो जाएगी दोस्तों। अब रही हल्दी की बात। जहाँ दोस्तों हल्दी तो बहुत ज़बरदस्त औषधि है दोस्तों, कई सारी बीमारियां ठीक हो जाती है। अगर आपको कफ है तो आप 1 चम्मच हल्दी लें, पानी में घोलें और पी जाए। ऐसा 3 टाइम करें, आपको बहुत राहत मिलेगी, आपका कफ पूरा निकल जाएगा। अगर सोचो आपके अगर हाथ पैर में दर्द है, सर्दी जुकाम है, जोड़ों में दर्द है, तब क्या करेंगे? जहाँ दोस्तों कफ भी है तब एक ही दवा चाहिए, तो बहुत बढ़िया दवा आपको मैं बता रहा हूँ, मेरी आजमाया हुआ है, आप भी ज़रूर आजमाएं, बहुत लाभ मिलेगा आपको। करना क्या है, ये रहा गुड़ आपके पास, देखिए ये है गुड़, इसको थोड़ा सा बारीक कर लें, कूट लें और इसमें जो है आप हल्दी मिला लें। हल्दी जो है करीब जो है ज़्यादा मिलाना है दोस्तों हल्दी, और एकदम सूखा गोला बना ले छोटे छोटे, तो इतने छोटे छोटे गोले बना ले आप, और इसको जो है 3 बार, जी हाँ, रात को सोने से पहले ज़रूर खाएं 1 गोली, और 1 गोली जो है खाना खाने के बाद, नाश्ते के बाद, इस तरह से आप लें, लेकिन रात को सोने से पहले ये ज़रूर लें। इसको लेने से आपके शरीर के अंदर में जो भी बदन दर्द है, सर्दी जुकाम है, कफ है, सब प्रकार की बीमारियां ठीक हो जाएगी। तो आप हल्दी और गुड़ की गोली बनाएं और इसे खाएं, खाने में बड़ा टेस्टी लगता है। रात को जब खाना वाना खा लें तो इसे ज़रूर खाएं, इससे आपके सारा कफ बाहर आ जाएगा दोस्तों, सारा कफ बाहर आ जाएगा। आप इसको 1 दिन करके देखिए, आपको दूसरे ही दिन आपको फ़र्क पता चल जाएगा, इतना ज़बरदस्त है हल्दी। यहाँ दोस्तों हल्दी है, हल्दी को जो है आप अगर आपको कफ ज़्यादा है तो आप हल्दी को डायरेक्ट खा सकते हैं, कोई ज़्यादा झंझट नहीं इसमें, सीधा हल्दी जो है पानी में मिला के पी जाइए। गाजर में विटामिन सी प्रचुर मात्रा में होती है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट तत्व की वजह से ये आपके इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाता है। इसके अलावा इसमें बहुत से विटामिन और पोषक तत्व होते हैं जो खांसी और बलगम की समस्या को दूर करते हैं। 3 से 4 ताज़ी गाजर का जूस निकालें, उसमें थोड़ा पानी और 2 से 3 चम्मच शहद मिलाना, आपको 2 से 3 चम्मच आपको शहद मिलाना है, और उसके बाद आप इसे लें। इस मिश्रण को दिन में 2 से 3 बार पीना है, तो 2 से 3 बार आपको गाजर का जूस पीना है, इससे आपकी बलगम की समस्या समाप्त हो जाएगी। लहसुन और नींबू। लहसुन में सूजन दूर करने वाले तत्व मौजूद होते हैं और नींबू में सिट्रिक एसिड होता है। जब दोनों का इस्तेमाल किया जाता है तो ये बलगम दूर करने में हमारी मदद करते हैं। 1 कप पानी उबालें, इसमें 3 नींबू को निचोड़ लें, थोड़ा सा कुटा हुआ आपको इसमें अदरक मिलाना है, साथ ही साथ आपको आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालना है, 1 चुटकी आपको इसमें नमक डालना है, और इन्हें अच्छे से मिला के पी लें। इससे बलगम की समस्या फौरन समाप्त हो जाएगी। चिकन सूप अगर आप लेते हैं तो चिकन सूप लें, इससे भी आपकी बलगम की समस्या समाप्त हो जाएगी। बहुत बढ़िया है दोस्तों। प्याज और नींबू। जहाँ दोस्तों ये प्याज है, 1 प्याज छिलकर उसको पीस लें और इसमें 1 नींबू का रस मिला लें। इसे 1 कप पानी में इन दोनों को मिलाकर 2 से 3 मिनट तक उबाल लें, आंच से उतार लें, और फिर 1 चम्मच इसमें आपको शहद मिलाना है और इस मिक्सचर को 2 से 3 बार पिएं, बलगम की समस्या दूर हो जाएगी। तो दोस्तों इस तरह से आप बनाइए अपना जो है सूप। तो प्याज लेना है आपको और नींबू लेना है, शहद लेना है, इन तीनों को मिक्स करें,
अब थोड़ा सा उबाल लें, फिर इसको लें, दिन में 3 बार लें तो निश्चित रूप से आपका जो है कफ बाहर आ जाएगा। तो दोस्तों, आपको जानकारी ज़रूर अच्छी लगी होगी, तो इसी के साथ अपने दोस्त प्रदीप कुमार बांगड़े को इस कार्यक्रम से जाने की इजाज़त दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।